नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल में स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं अपने YouTube चैनल के लिए कॉपीराइट फ्री म्यूज़िक कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना होगा। तो आप सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र को ओपन करें। ओपन करने के बाद आपको सर्च में यहाँ पे YT स्टूडियो सर्च कर लेना है। जैसे मैंने ये सर्च कर लिया। अगर आपने डेस्कटॉप साइड मोड में नहीं रख रखा है इसको, तो आप यहाँ पे 3 डॉट पे क्लिक करके इसको डेस्कटॉप साइड में रखें। यह करने के बाद आपको YT स्टूडियो में लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए यहाँ पर एक लॉगिन का ऑप्शन दिखाई देगा। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो आप YT स्टूडियो में लॉगिन हो जाओगे। अब लॉगिन होने के बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। तो आपको नीचे नीचे एक म्यूज़िक का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। तो आपको इस म्यूज़िक वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक होने के बाद आपको यहाँ पर बहुत सारे साउंड इफ़ेक्ट दिखाई दे रहे होंगे। तो आपको यहाँ से थोड़ा सा जूम कर लेना है और आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, सर्च और फिल्टर लाइब्रेरी। तो आपको यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है। इस पर जब आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर सर्च का एक ऑप्शन दिखाई देगा। आपको इस सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर जो भी आपको साउंड इफ़ेक्ट चाहिए तो उसका नाम यहाँ पर डाल देंगे। जैसे मुझे हॉरर साउंड इफ़ेक्ट चाहिए तो मैं यहाँ पे हॉरर लिख देता हूँ। हॉरर, यह लिखने के बाद हमें यह नीचे अप्लाई वाला बटन दिखाई दे रहा होगा, इस पर हम क्लिक करेंगे। तो यह हमने वो बोला जो भी लिख दिया, तो हम इसे डिलीट कर देते हैं। डिलीट करने के बाद फिर से सर्च वाले ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पर हम जो साउंड इफ़ेक्ट चाहिए उसका नाम लिख देते हैं, हॉरर। यह लिखने के बाद हमें यहाँ पे एक अप्लाई वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो हम इस पर क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर बहुत सारे साउंड इफ़ेक्ट आ जाएंगे। आप यहाँ से प्ले करके सुन भी सकते हैं। सुनने के लिए आपको सिंपली इस पे प्ले वाले बटन पर क्लिक करना है। इतना करने के बाद अब आपको इस साउंड इफ़ेक्ट को डाउनलोड करना है। तो डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, इसको साइड में स्क्रॉल करते जाना है और यहाँ पर आपको एक लाइन्स टाइप का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। तो आपको इस साउंड पे क्लिक करना, जो भी आपको साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड करना है उस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर डाउनलोड का एक ऑप्शन दिखाई देगा। तो सिंपली आपको डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जब आप डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपका यह साउंड डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ से जब भी आप साउंड डाउनलोड करोगे और अपने वीडियो में इस्तेमाल करोगे तो आपको कभी कॉपीराइट क्लेम का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो जब भी आपको कॉपीराइट फ्री साउंड की ज़रूरत हो तो आप इसी YT स्टूडियो से साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप किसी एप्लीकेशन से साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड ना करें, नहीं तो आपको कॉपीराइट क्लेम का सामना करना पड़ सकता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक ज़रूर कर दें। ऐसे ही वीडियो देखते रहिए और
यूट्यूब के बारे में सीखते रहिए।